वेलकम टू अलीम प्रिंटर्स। ये है HP का लेज़र जेट M426। तो आइए दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। देख सकते हैं इसको स्टार्ट करने पे चूं चूं की आवाज़ आ रही है। तो इसका कार्ट्रिज निकालेंगे और स्लाइड करके ड्रम के पास घुमा घुमा के देखें। पहले इसको चेक किया जाता है घुमा के कि इससे आवाज़ नहीं आ रही ना। तो देखिए ये दिखा, ये प्लास्टिक टूटा हुआ है इसका, इसके वजह से ये आवाज़ आ रही है। तो इसको चेंज करके हम दूसरा लगा देंगे। मेरा काम होगा, ठीक है। अब इसकी